दोस्तों, आपने बचपन से ही जंगलों के बारे में सुना होगा या फिर कई जंगल आपके घर के पास भी जरूर होंगे। परंतु आज हम आपको एक ऐसे जंगल के बारे में बताने जा रहे हैं जहां पर जीवित जीव जंतुओं के बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा। जी हां दोस्तों, आप देख रहे हैं वर्ल्ड एडवेंचर नॉलेज और आज हम आपको बताएंगे अमेज़न जंगल के कुछ विचित्र जानवरों के बारे में। पॉइजन डार्ट फ्रॉग, इस तरह का मेंढक केवल रेन फॉरेस्ट या फिर कहे बरसाती जंगल में ही पाया जाता है। मेंढक की इस तरह की चमकीली प्रजाति केवल अमेज़न के जंगल में ही पाई जाती है। इस मेंढक को सबसे पहले यह पता लग जाता है कि बारिश आने वाली है। लेंस हेड पिट वाइपर, इस तरह का सांप सिर्फ और सिर्फ अमेज़न के जंगल में ही पाया जाता है। यह सांप दिखने में जितना छोटा लगता है उतना ही ज्यादा जहरीला भी है। इसकी कई प्रजातियां अमेज़न के जंगल में रहती है। इसका एक बार आपको डसना आपको जिंदगी भर के लिए सुला सकता है। इस तरह के सांपों की बहुत अधिक प्रजातियां अमेज़न के जंगल में पाई जाती है, जिसमें कि 2 धारी वाले सांपों की संख्या सबसे ज्यादा है। ब्लैक साइमन दुनिया के सबसे बड़े मांसाहारी मगरमच्छों के परिवार का एक सदस्य है। ब्लैक साइमन जो कि अमेज़न के जंगल का सबसे खतरनाक रेंगने वाला जानवर है, जो कि अपने बीच में आने वाले किसी भी जानवर को आसानी से निगल लेता है। कहा यह भी जाता है कि अमेज़न के जंगलों में इंसानों के लिए ब्लैक साइमन सबसे खतरनाक जानवरों की प्रजाति में से एक है। इलेक्ट्रिक एल, यह प्रजाति अमेज़न के जंगल की एकमात्र ऐसी प्रजाति है जो कि अमेज़न के जंगल के अलावा कहीं नहीं पाई जाती है। यह अपने 500 वॉट के झटके से किसी भी चीज को विस्फोट भी कर सकती है। यह बिजली मछली केवल और केवल अमेज़न की नदी के ताजा पानी में ही पाई जाती है। ब्राजीलियन वंडरिंग स्पाइडर, यह मकड़ी इतनी जहरीली है कि इसका एक डंक आपकी जान ले सकता है। यह मकड़ी केवल अमेज़न के जंगल में ही पाई जाती है। इस मकड़ी को दुनिया की सबसे खतरनाक मकड़ी और इंसान को नुकसान पहुंचाने वाली मकड़ी के नाम से भी जाना जाता है। अमेज़ोनियन जाइंट सेंटीपेड, अमेज़न के जंगल में पाए जाने वाला यह पीले कलर का कीट जिसे जाइंट येलो लेग के नाम से भी जाना जाता है। यह दुनिया के सबसे आक्रामक प्रजाति वाले जीव है जो कि अमेज़न के जंगल में ही सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। कहा जाता है कि यह जीव दुनिया भर के छोटे जीवों में सबसे ज्यादा आक्रामक प्रजाति वाला जीव है। बुलेट आंट, इस प्रजाति की चींटियों को ब्राजील में एक विशेष प्रकार का दर्जा मिला हुआ है। वहाँ के लोग इसके डंक से अपने शरीर पर टैटू बनाते हैं, परंतु एक आम इंसान इस चींटी के डंक से मर भी सकता है अगर यह चींटी एक ग्रुप में हमला करे तो। यह चींटियों की प्रजाति अक्सर भूमि के अंदर ही रहती है, परंतु इसकी सूंघने की शक्ति इतनी तेज होती है कि ये अपने आसपास के भोजन का पता आसानी से लगा लेती है। वैम्पायर बैट, इस वैम्पायर चमगादड़ को अमेज़न के ब्राजील क्षेत्र में ही पाया जाता है, जो केवल लोगों के खून को पी के ही जीवित रहती है। यह चमगादड़ें अमेज़न के जंगलों में आदिमानवों के बीच में रेबीज नाम की बीमारी को फैला रही हैं। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारे द्वारा बनाया गया वीडियो पसंद आया होगा। हमारे 48 घंटे में आपके पास नई वीडियो के साथ लौटेंगे। तब तक आप हमारे द्वारा बनाए गए पुरानी वीडियो देख सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।